ये देखो नींबू के पेड़ हैं और ये देखो मैं नींबू दिखा देता हूँ। भाई जंगल का अपना ही मज़ा होता है, आप जानते हो कि इसलिए मुझे जंगल की वीडियो पसंद आती है बनानी, तो मैं बनाता हूँ। फल खाओ, कुछ भी खाओ, अमरूद के बाग हैं यहाँ, आम के हैं। और देखो भाई नींबू पक के नीचे भी गिर चुके हैं। चिन्ना इनको, हमारे दोस्तों को नींबू दिखाओ। ये देखो नीचे पड़े हुए थे, पूरे पक गए भाई। आ जाओ भाइयों, जंगल में एंजॉय कर रहे हैं और थोड़ा नींबू ले रहे हैं। है तो सर्दी का टाइम, बट कभी कभी मन कर जाता है सलाद के ऊपर डाल लो तो अच्छा लगता है, स्वाद बढ़ जाता है। बहुत बड़ा जंगल है, घना है, खेत भी है और यहाँ बाग भी है। मैं यूपी का रहने वाला, डिस्ट्रिक्ट अमरोहा।